हुआ चैनल फिजिक्स पढ़ना से। आज के इस वीडियो में मैं आपको कॉन्केव मिरर के बारे में बताने वाला हूं। इसको हम कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं। ऐसा क्यों? इसके लिए हमने लेजर का सोर्स लिया है, मोनोक्रोमैटिक लाइट का सोर्स लिया। दो लेजर है हमारे पास। आपको दिख रहा होगा ये दोनों लाइट रेज जो इससे निकल रहे हैं, जो इंसिडेंट रेज हैं, वो एक दूसरे के पैरेलल हैं, है ना। लेकिन इस मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद क्या होगा ये देखते हैं। ये देखिए, ये मिरर से रिफ्लेक्शन के बाद ये दोनों लाइट रेज आपको दिख रहा होगा कि एक पॉइंट पे आके मीट कर रहे हैं, कन्वर्ज कर रहे हैं, है ना। ये आपको दिख रहा होगा इस पॉइंट पे। और इसी वजह से इस मिरर का नाम हमने क्या रखा है? कन्वर्जिंग मिरर। क्योंकि लाइट रेज इससे रिफ्लेक्शन के बाद एक पॉइंट पे आके कन्वर्ज करते हैं, मीट करते हैं, है ना।